Good afternoon, students. Welcome to the lecture number 4 from the chapter of electric charge and field. Today is the question and answer session, and the topic it will be Coulomb's law. Right now I have written two questions here, that is the question number 1 and question number 2. And this question number 1 was asked in the JEE mains examination few years back. And this is a question which I have taken from one of the books, and this is both these questions are very, very easy. Now, first of all, I will just do this question because it's a very easy question, and thereafter we will move on to the question number 1. Now, the charge Q is placed at the center of a line joining the two equal charges, where I have already made this diagram. This charge Q is placed at the center of the line joining these two charges, that is Q. This is Q and this is Q, I am just designating as, let's say, Q1, and this is Q2. Now, the system of the three charges will be in equilibrium when Q is equal to, we have to find the value of Q in terms of Q. So we have to find the value of Q in terms of the small q, so that these three charges are in equilibrium. So equilibrium mein kahan rahenge, isme aapke first step there will be two kya kehte hain aapke steps honge. Pehla step ye hai ki ye wala jo charge jo center line jo iski line par hai, that is the line joining this Q1 and Q2, ye aapka equilibrium mein hona chahiye. और इसके बाद में जो आउटर जो चार्जेस हैं वो भी आपके इक्विलिब्रियम में होने चाहिए. तो पहले इसका लेते हैं. नाउ फॉर द चार्ज क्यू टू बी इन इक्विलिब्रियम, द फोर्स एक्सर्टेड बाय Q1 ऑन दिस चार्ज शुड बी इक्वल टू द फोर्स एक्सर्टेड बाय Q2 ऑन Q, and both these forces should act in the opposite direction, because then if the both these forces are equal and acting in the opposite direction, then the net force on this charge Q will be equal to zero. So now aap yahan dekhenge ki dono jo charge hain inki value Q hai, dono ke beech ka jo distance hai ye, this is also the same, that is this is d/2 and this is d/2, if the distance between the two outer charges is equal to d. So the force due to the charge Q1 on Q will be acting in this direction, and the force due to the charge Q2 on this charge will be acting in this direction. And since both these forces are equal and opposite, therefore this the net force on this charge will be equal to zero. So Q will be in equilibrium. So Q jo hai will be in equilibrium irrespective of the value of charge Q. Definitely in dono ki jo value hai wo same honi chahiye. It can be any value, but it has to be the same. ठीक है, तभी जो है ये आपका क्यू जो है इट विल बी इन इक्विलिब्रियम. तो पहली चीज तो हो गई कि इफ द वैल्यू ऑफ दीज टू चार्जेस आर इक्वल, देन दिस चार्ज विल बी इन इक्विलिब्रियम. नाउ सेकंड थिंग, द सिस्टम ऑफ दीज थ्री चार्जेस विल बी इन इक्विलिब्रियम व्हेन दीज टू चार्जेस आर ऑल्सो इन इक्विलिब्रियम. अब ये वाला, अभी किसी एक पर्टिकुलर केस को लेके चलते हैं. मान लीजिए ये वाला ये है, दिस चार्ज Q2, ये इक्विलिब्रियम में कम रहेगा. व्हेन the net force on this charge due to this charge and this charge jo hai wo aapka zero hona chahiye, theek hai, then Q1 and Q2 will be in equilibrium when the net force on them is zero.
जब इसके ऊपर और या और इसके ऊपर दोनों के ऊपर जब नेट फोर्स जीरो हो जाएगा तभी आपका ये वाला चार्ज और ये वाला चार्ज इक्विलिब्रियम में होंगे। ये वाला तो हो गया, आप इसको भी इक्विलिब्रियम में लाना, तो इसके लिए इसकी क्या वैल्यू होगी सो दैट दीज टू चार्जेस आर ऑल्सो इन इक्विलिब्रियम। तो उसके लिए क्या करना है, इसके ऊपर इसकी वजह से एक फोर्स लगेगा, उसकी वैल्यू क्या होगी, लेट अस से द फोर्स ऑन द चार्ज क्यू टू ड्यू टू क्यू वन, फोर्स ऑन द चार्ज क्यू टू ड्यू टू क्यू वन, आई हैव रिटन इट एज एफ टू वन, दिस विल बी वन इक्वल टू वन बाई फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, कंसिडरिंग दैट दीज द कॉम्बिनेशन ऑफ दीज चार्जेज इज एग्जिस्टिंग इन द फ्री स्पेस, तो इसीलिए यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट लिखा हुआ है, और यहाँ पर हो जाएगा क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाई डी स्क्वायर, ठीक है, एंड दिस विल बी इन दिस डायरेक्शन, एफ टू वन विल बी इन दिस डायरेक्शन, ठीक है, जो मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया है। अब आता है देयर विल बी अ फोर्स, दिस देयर विल बी एन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन द चार्ज दैट इज कैपिटल क्यू एंड क्यू ऑल्सो, तो ये क्या हो जाएगा, लेट इज से द फोर्स ऑन दिस चार्ज क्यू टू ड्यू टू क्यू, फोर्स ऑन ड्यू टू लेट से कैपिटल क्यू इज इक्वल टू वन बाई फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ये हो जाएगा क्यू क्यू डिवाइडेड बाई, इन दोनों की डिस्टेंस क्या है डी बाई टू हो जाएगा, तो इट विल बी इक्वल टू डी स्क्वायर बाई फोर, ठीक है, ओके। सो अब ये इसका भी जो डायरेक्शन है, अब इसका डायरेक्शन हमें मीन्स आई सी द डायरेक्शन विल डिपेंड ऑन द टाइप ऑफ द चार्ज, इफ इट इज नेगेटिवली चार्ज देन दिस डायरेक्शन ऑफ दिस फोर्स विल बी इन दिस डायरेक्शन इन दिस, if it is a positively charged then the direction will be here. Now we have to find the magnitude of this q in terms of q with a proper sign. So hum kya karte hain iske liye, isko mita dete hain, yahan likh lete hain. So hum kya karenge, so this q2 will be in equilibrium when 1 by 4 pi epsilon naught q square d square plus 1 by 4 pi epsilon naught q q divided by d square, अब ये 4 जो है ये ऊपर चला जाएगा, सो आई रिटन मैं यहां पर 4 लिख देता हूं, इट शुड बी इक्वल टू 0, दैट इज द नेट फोर्स एक्टिंग ऑन दिस चार्ज शुड बी 0, तभी इक्विलिब्रियम में होगा। तो अब हम इसको निकाल देते हैं, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ये 1 बाई 4 पाई एप्सिलॉन नॉट जो है वो मैं ये कॉमन ले लेता हूँ, तो अल्टीमेटली व्हाट वी विल गेट इज क्यू स्क्वायर अपॉन डी स्क्वायर प्लस 4 क्यू क्यू अपॉन डी स्क्वायर विच इज इक्वल टू 0, ओके। अब इसको मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ इधर, सो यहां से हम देखेंगे आप q बाई डी स्क्वायर को आप कॉमन ले सकते हैं, अगेन इसको कर लिया ब्रैकेट में मेरा क्या आ गया q प्लस 4 q 4 q, ठीक है, सॉरी नहीं हमने क्या लिया q बाई डी स्क्वायर, तो q बाई डी स्क्वायर मैंने कहा तो ये हो गया 4 q कैपिटल q 4 q एंड यहां पर हो जाएगा q एंड डी स्क्वायर, दिस इज इक्वल टू 0, इट इम्प्लाइज दैट 4 क्यू विल बी इक्वल टू माइनस क्यू और क्यू विल बी इक्वल टू माइनस क्यू बाई 4, दिस इज द आंसर, दैट इज द वैल्यू ऑफ दिस चार्ज दैट इज क्यू शुड बी इक्वल टू क्यू बाई 4 एंड इट हैज टू बी अ नेगेटिव चार्ज, मतलब इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस क्यू बाई 4, जब ये माइनस क्यू बाई 4 होगा तब जाकर आपका ये तीनों जो सिस्टम है दैट इज द सिस्टम ऑफ दीज थ्री चार्जेस विल बी इन इक्विलिब्रियम, ठीक है, तो द आंसर इज इक्वल टू क्यू इज इक्वल टू माइनस क्यू बाई 4, ठीक है। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द दिस क्वेश्चन नंबर 1,
Now here the this question was asked in JEE mains examination few years back, so I have taken that question here. This is also a very very easy question, and let's solve this question now. Now it is saying that two balls of same mass and carrying equal charge are hung from a fixed support. ये आपका एक support हो गया fix. So it is hung from a fixed support. और ये आपके हो गए इनका मास सेम है दे हैव द सेम दिस दे हैव गॉट द इक्वल चार्ज इक्वल आई थिंक पॉजिटिव चार्ज ठीक है एंड कैरिंग इक्वल पॉजिटिव चार्ज आर हंग फ्रॉम अ फिक्स सपोर्ट ऑफ लेंथ एल तो बी ये हो गया आपका अच्छा ये जो स्ट्रिंग है दे आर सपोर्टेड बाई अ स्ट्रिंग उसकी जो लेंथ है वो है एल है तो जब ये दोनों पे पॉजिटिव चार्ज है सो दे विल रिपेल ईच अदर ठीक है और द फोर्स ऑफ रिपल्शन बाई ड्यू टू वन चार्ज ऑन द अदर विल बी इक्वल एंड ऑपोजिट मतलब अब मैं इसके यहाँ पे डायग्राम बना देता हूँ जिससे कि बहुत बिल्कुल क्लैरिटी आ जाएगी मान लो ये है दो बॉल्स हैं अच्छा अब हम क्या है कि इन द जो हम कूलम्स लॉ पढ़ते हैं उसमें हमने क्या बोला है कि जितने भी हमारे मासेस हैं जो भी हमारे हम उसको पॉइंट चार्जेस ही कंसीडर करते हैं तो लेट्स से इसको मैं पॉइंट चार्ज की फॉर्म में लिख रहा हूँ ठीक है अब इसकी जो लेंथ है ये जो है देखो आपकी बेसिकली क्या है ये स्ट्रिंग है ठीक है ये इसकी जो है लेंथ है आपकी एल नाउ बिकॉज ऑफ द रिपल्सिव फोर्स ये आपका मान लीजिए ये है इसका चार्ज हम ले लेते हैं क्यू और ये भी क्यू है ठीक है इसको हम ले लेते हैं क्यू टू कर देते हैं इसको क्या कर देते हैं क्यू वन दोनों पॉजिटिव हैं तो अब द फोर्स ऑन दिस चार्ज दैट इज क्यू वन ड्यू टू क्यू टू विल बी एक्टिंग इन दिस डायरेक्शन दैट इज फोर्स ऑन वन ड्यू टू टू एंड द फोर्स ऑन दिस चार्ज ड्यू टू क्यू वन विल बी इक्वल टू ये नाउ द मैग्नीट्यूड दोनों का सेम होगा बट दे आर एक्टिंग इन द अपोजिट डायरेक्शन ठीक है सो इन दिस केस व्हाट विल हैपन इन द एट द पॉइंट ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक इक्विलिब्रियम ये जो एंगल बनेगा ये जो लेट्स से इसको मैं थीटा बोल देता हूँ ये दोनों सेम हो जाएगा बाय सिमेट्री इट विल बी सेम ठीक है अब हम ये हो गया अच्छा अब ये जो है एक स्ट्रिंग है नाउ आपको पता है कि जो द टेंशन जो है इन द स्ट्रिंग इट ऑलवेज एक्ट्स अवे फ्रॉम द बॉडी तो ये आपकी बॉडी है तो इट्स विल एक्ट इन दिस डायरेक्शन आई एम जस्ट ठीक है ये टेंशन लेट्स से इसको मैं बोलता हूँ टी है अच्छा अब क्या है ये जो आपका जिस इलेक्ट्रोस्टैटिक इक्विलिब्रियम में कब होगा जब टेंशन का वो कंपोनेंट इस फोर्स को बैलेंस करेगा एक टेंशन का कंपोनेंट इस फोर्स को बैलेंस करना चाहिए और इसका एक वेट भी होगा दिस इज एन ऑब्जेक्ट दीज आर द टू बॉल हैविंग सम मास इन दोनों का मास इक्वल है तो एक टेंशन का कंपोनेंट जो है इस मास को भी बैलेंस करेगा सॉरी दिस फोर्स को बैलेंस करेगा ड्यू टू दी मास ऑफ दिस ऑब्जेक्ट तो ये एम जी तो नीचे एक्ट करेगा अब ये थीटा है ये थीटा हो गया ये कॉम्पोनेंट क्या हो गया टी कॉस थीटा और ये कॉम्पोनेंट क्या हो जाएगा टी साइन थीटा द कॉम्पोनेंट ऑफ द टेंशन इन दिस डायरेक्शन इज टी कॉस थीटा और इस डायरेक्शन में दैट इज इन द अपोजिट डायरेक्शन ऑफ दिस electrostatic force which is being exerted on this charge q2 by q1 so ye t sin theta idhar ho gaya t cos theta upar ho gaya t cos theta will be balancing mg and t sin theta will be balancing this electrostatic force to ab yahan pe aapke do equation ban jati hain pehli equation ho gayi aapki t sin theta will be equal to 1 by 4 1 by 4 pi epsilon naught इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि I am considering that both these two walls are in the free space तो ये हो गया इन दोनों का मैंने जो चार्ज लिया है वो q लिया हुआ है तो q square हो जाएगा ठीक है divided by
द डिस्टेंस विच इज सेपरेटिंग देम. नाउ लेट अस से नॉट, ये जो डिस्टेंस है आपकी, ये जो डिस्टेंस है दैट इज ये विच इज सेपरेटिंग देम. लेट अस से इसको मैं मान लेता हूँ कुछ, लेट अस से एक्स मान लिया, ठीक है. एक तो ये हो गया. सो हया सो द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ये एफ फोर्ट. हाँ एक मिनट, मैंने आपको सीधे यहां पे ले लिया, ऐसे नहीं करना है. सबसे पहले लिखेंगे एफ टू वन कितना हो रहा है, दैट इज इक्वल टू 1/4 pi एप्सिलॉन नॉट क्यू स्क्वायर अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है. दिस इज q square upon x square. This is the electrostatic force on the charge q2 due to q1. ठीक है, ये इधर लग रहा है. t sin theta जो है, जो tension का जो component जो कि इस direction में, वो t sin theta है. ये आपकी second equation बनी, t sin theta. Now in the case of electrostatic equilibrium, this t sin theta has to be equal to f21 जो हमने लिखा. तो ये हो जाएगा आपका t sin theta is equal to 1/4 pi epsilon naught q square divided by x square, where x is the distance which is separating these two charges. तो ये हो गया. दूसरा एक और equation बनती है, this will be in electrostatic equilibrium when the component of the tension that is t cos theta is balancing the weight of this ball. So ये हो जाएगा t cos theta is equal to, t cos theta is equal to mg. ठीक है, अब मेरे पास में बेसिकली आप देखो दो मेन इक्वेशन बन गई. इसको मैं वन ले लेता हूँ, इसको वन टू ले लेता हूँ. तो अब मैंने क्या किया, अब मैं कर सकता हूँ इन दोनों को मैं डिवाइड कर देता हूँ, लेफ्ट हैंड साइड पे भी एंड राइट हैंड साइड को. तो ये हमारा क्या बन जाएगा, टेन थीटा. तो टेन थीटा विल बी इक्वल टू, या टी डी टी एंड टी विल कैंसिल आउट, विल बी इक्वल टू क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाई 4 pi epsilon naught q square, ये हो गया x square into mg, ठीक है. tan theta की वैल्यू हमारी आ गई, q square divided by 4 pi epsilon naught x square हो जाएगा, एंड ये भी आपका नीचे, इधर mg भी आपका नीचे आ गया, ठीक है. सो नाउ अब हमें tan theta भी हम यहाँ से निकाल सकते हैं. tan theta क्या है यहाँ पर, अगर ये x है तो ये, अगर इन द केस ऑफ दिस इलेक्ट्रोस्टैटिक इक्विलिब्रियम, ये एंगल आपका बराबर है, थीटा थीटा है. तो जब हम इसके ये वर्टिकल डाल रहे हैं, इसकी लेंथ तो l ही है, तो ये क्या हो जाएगा, अगर ये x है तो ये आपका x बाई टू हो गया. कहाँ पे, कौन से, यहाँ से लेकर इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक का, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक का, बिकॉज दिस विल बी द मिड पॉइंट ऑफ द लाइन ज्वाइनिंग q1 एंड q2, ठीक है. यहाँ से यहाँ तक का x है, तो ये आपका मिड पॉइंट हो जाएगा, तो ये आपका x बाई टू हो जाएगा, और ये भी इधर वाला भी आपका x बाई टू हो गया. तो tan थीटा क्या हुआ, परपेंडिकुलर अपॉन बेस. तो परपेंडिकुलर क्या है, x बाई टू, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बेस क्या है, l हो गया. तो हमारा हो गया x बाई टू एल, विच इज इक्वल टू q डिवाइडेड बाई 4 pi epsilon naught x स्क्वायर इंटू एम जी, ठीक है. अब मैं इसको जो है ऊपर लिख लेता हूं, यहां पे सॉल्व करते हैं. सो एक्स क्यूब क्या हो जाएगा, वी हैव टू फाइंड द सेपरेशन बिटवीन द टू बॉल इज प्रोपोर्शनल टू, व्हाट इज द सेपरेशन, एक्स क्यूब एक्स. तो एक्स क्यूब के फॉर्म में मैं अब इस इक्वेशन को लिखूंगा, विच इज इक्वल टू टू एल क्यू, इधर चला जाएगा टू एल क्यू डिवाइडेड बाई टू एल क्यू, यहां हो जाएगा 4 pi epsilon naught एक्स स्क्वायर, तो यहां हो गया बिकॉज मैंने इसको यहां पे ले लिया है, एक्स को यहां से मल्टीप्लाई कर दिया है, ये टू एल क्यू हो गया, और नीचे आपका बच्चा 4 pi epsilon naught एम जी, ठीक है. सो दिस इक्वेशन कैन बी रिटन इन दिस फॉर्म ऑल्सो. सो एक्स क्यूब क्या हो जाएगा मेरा, अब हम इसमें क्या कर सकते हैं, 2q
divided by 4 pi epsilon naught into mg, 2 q 4 pi epsilon naught mg dot l, ये मैंने कर दिया, ठीक है ना। यहाँ अगर आप देखा जाए तो यहाँ q कांस्टेंट है, m भी कांस्टेंट है, g भी है, एंड मीन्स दिस इज अ कांस्टेंट, ये इसकी वैल्यू जो है वो कांस्टेंट है। सो अगर हम इस कांस्टेंट को हटा देंगे सो एक्स क्यू विल बी प्रोपोर्शनल टू एल, ठीक है। इफ वी आर रिमूविंग दिस कांस्टेंट देन एक्स क्यू विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल और एक्स विल बी प्रोपोर्शनल टू एल 1/3, ठीक है ना। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि दैट इज 1/3 से इसको वो कर देंगे, एक्स क्यूब को हमने 1/3 प्रोपोर्शनल टू एल 1/3, सो एक्स विल बी प्रोपोर्शनल टू एल 1/3। सो यहां पर आंसर आपका आएगा ये, दैट इज द सेपरेशन बिटवीन द टू बॉल्स इज प्रोपोर्शनल टू एल टू द पावर 1/3। तो दिस इज हाउ यू हैव टू सॉल्व दिस क्वेश्चन। जहाँ यहाँ पे दो इम्पोर्टेंट चीज़ हैं जो आपको समझना है, ये है, दैट इज फर्स्ट थिंग, टेंशन ऑलवेज एक्ट्स अवे फ्रॉम द बॉडी। टेंशन के मैंने दो कॉम्पोनेंट निकाल दिए, वन कॉम्पोनेंट विल बैलेंस द वेट ऑफ द बॉल, द सेकेंड कॉम्पोनेंट दैट इज टी साइन थीटा विल बैलेंस द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन दीज टू चार्जेस। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या है, ये है, दैट इज F21। मैंने इस बॉल को कंसीडर किया है तो यहाँ इसके ऊपर जो फोर्स लग रही है बिकॉज ऑफ क्यू वन, दिस इज इक्वल टू 1/4 पर एप्सिलॉन नॉट क्यू स्क्वायर डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर, बाई एक्स इज द डिस्टेंस सेपरेटिंग देम, सेपरेटिंग द टू चार्जेस। तो हमने इसके बाद में क्या किया, दोनों को डिवाइड किया, टेन थीटा आ गया। टेन थीटा करने के बाद में हमने एक्स क्यूब को, वी हैव जस्ट रिटन दिस इक्वेशन इन द फॉर्म ऑफ एक्स क्यूब, और एक्स क्यूब के बाद में यहाँ हमने क्या किया, 2q 4 pi epsilon naught mg, इनको मैंने सेपरेट कर लिया और यहाँ पे इनटू l कर दिया, ठीक है। नाउ इफ आई रिमूव दिस नंबर, दैट इज बेसिकली देखा जाए q हमें इसमें लिखा हुआ है कि दे हैव गॉट द इक्वल पॉजिटिव चार्ज, दिस इज q इज नोन टू अस, मास विल बी कांस्टेंट है, g भी कांस्टेंट हो जाएगा, ये भी, ये पूरा कांस्टेंट हो गया। सो इफ आई एम रिमूविंग दिस कांस्टेंट देन एक्स क्यू विल बी प्रोपोर्शनल टू एल, और वी कैन से दैट this the distance separating them will be proportional to l 1/3, ठीक है। तो दिस इज द आंसर, सो दिस इज द सेकेंड क्वेश्चन विच वी हैव डन राइट नाउ, एंड now I will be taking one more question from the NCERT book, ठीक है। the question I am writing this question here and the question, it's a very very easy question, इसमें लिखा हुआ है कि a charged metallic sphere A Sphere A is suspended by a nylon thread. ठीक है। Another charged metallic sphere B is brought close to A separated by a distance
by a distance r. Okay, now sphere, there are two more sphere, that is sphere C and D, uncharged sphere. Another uncharged sphere C and D are touched with A and B respectively. Uncharged sphere C and D are touched with A and B respectively and then removed. ठीक है, एंड देन रिमूव स्फीयर ए, दैट इज स्फीयर ए द डिस्टेंस between the sphere A and B is reduced to half, is reduced to r by 2, is reduced to r by 2. The question is, find the find the, what is the expected repulsion of A on the find the expected repulsion of A on the basis of Coulomb's law. Expected repulsion of A on B on the basis of the Coulomb's law. ठीक है, and this is the, and यहां पर एक चीज और हमको कंसिडर करनी है, the sphere A, C and B and D have got identical sizes. इन चारों spheres का जो size है, that is A, B and C and D का, A, B, C and D have identical sizes. What is expected change होगा ये? Expected change in the repulsion force, मैं ऐसे लिख देता हूं, repulsion force of A on B. तो यहां पर क्या है कि एक है आपका चार्ज है, इज सस्पेंडेड बाय, ये है आपका, ये आपका चार्ज है, चार्ज A है विच इज सस्पेंडेड बाय ए नायलॉन थ्रेड. अनदर चार्ज, इसका लेट्स से इसका हम चार्ज ले लेते हैं क्यू वन, और एक अनदर चार्ज आता है, अनदर चार्ज मेटालिक स्फीयर इज ब्रॉड इज ब्रॉट क्लोज टू ए सेपरेट बाय डिस्टेंस आर. और मान लीजिए यहाँ पे कोई चार्ज भी है, ठीक है, इसको हम ले लेते हैं क्यू टू. नाउ दे आर सेपरेट बाय डिस्टेंस आर राइट नाउ, ठीक है, ये है. तो चार्ज मेटालिक स्फीयर, अनदर चार्ज मेटालिक स्फीयर इज ब्रॉड टू हियर. अब हम ये यहाँ पर मान के चल रहे हैं, आई एम अज्यूमिंग राइट नाउ इस क्वेश्चन में ये नहीं लिखा हुआ है कि वेदर दीज आर पॉजिटिवली चार्ज और
negatively charged, but I am considering that both these charges are positive in nature. So Q1 and Q2 are positive hai. Distance in dono ke beech mein aa raha hai. So inka jo repulsive force hoga wo kitna ho jayega? That is repulsive force, that is the force on B due to A. वो कितना हो जाएगा 1 बाई 4 पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू वन क्यू टू डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर. ये तो हो गया. अब क्या बोल रहा है इन्होंने, इन्होंने बोला है कि वी हैव ब्रॉट टू अनचार्ज स्फीयर सी एन डी विच आर टच विद स्फीयर ए एन बी. ये आपके दो सी एन डी एक आपके जो स्फीयर्स हैं वो यहाँ पर हम लेके आते हैं. लेट अस से C is touched by is touched with A and D is touched with B. So जब ये अच्छा क्योंकि identical ये A B C and D spheres जो हैं they are identical in size. So ये जब यहाँ पे touch कर रहे हैं हम इसको, मान लीजिए ये C है और ये कि हम sphere लेके आए यहाँ पे D है. अब ये जो है इसके touch में हमने इसको हमने touch कराया तो what will happen because they have got identical size so by symmetry क्या होगा, the charge will be equally distributed in A and C. So after touching, charge on A and C will be equal to Q1 by 2 and charge charge on B and D after touching will be equal to Q2 by 2. ठीक है, ये हो गया. अभी कह रहे हैं the distance between the sphere A and B is now reduced. ये जो है हमने क्या किया, C को इससे टच करा दिया, D को इससे टच करा दिया. टच कराने के बाद में हमने इनको रिमूव कर दिया. रिमूव करने के बाद में अब हमने क्या किया, B की और ए और बी की जो बीच की जो डिस्टेंस है उसको हमने आर से रिड्यूस करके हम लेके आ गए आर बाई टू. अभी आर बाई टू हो गई, आधी हो गई. तो नाउ ही इज सेइंग देन फाइंड द एक्सपेक्टेड चेंज इन द फोर्स ऑफ रिपल्शन ऑफ ए ऑन बी. तो क्या हो जाएगा, अब नया जो फोर्स ऑफ रिपल्शन क्या है, पहला क्या था, दिस इज अ रिपल्सिव फोर्स बिकॉज बोथ द चार्जेस आर द सेम, बोथ द चार्जेस वी हैव कंसीडर्ड बोथ दीज चार्जेस एज पॉजिटिव, सो देयर विल बी अ रिपल्सिव फोर्स on B due to A, or there will be a repulsive force on A due to B. ठीक है, दोनों की जो मैग्नीट्यूड है वो सेम होगी, डायरेक्शन डिफरेंट हो जाएंगी, ऑपोजिट हो जाएंगी. सो द फोर्स, पहले जो है फोर्स ऑन A ड्यू टू B वॉज इक्वल टू 1 बाई 4 पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू वन क्यू टू डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर. अब क्या हो जाएगा, आफ्टर टचिंग After touching, the force on A due to B will be equal to 1 by 4 pi epsilon naught. Charge कितनी हो गई इस A के ऊपर, Q1 by 2. इसके ऊपर क्या हो गई, Q2. Q2 का जो that is the now the charge on A after touching is Q1 by 2 and the charge on B after the touching that is when after this sphere was touched with the sphere B. तो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, तो इसके ऊपर जो चार्ज हो गई बी के ऊपर वो हो गया क्यू टू बाई टू और ए के ऊपर जो चार्ज होगा वो क्यू वन बाई टू हो जाएगा आफ्टर बिकॉज द चार्ज वॉज इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड बिटवीन ए एंड सी. तो ये हो गया मेरा एंड आर क्या हो गया, आर बाई टू हो गया होल स्क्वायर. सो दिस इज द रिपल्सिव फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी which is equal to 1 by 4 pi epsilon naught Q1 by 2 into Q2 by 2 divided by R by 2 whole square. और पहले क्या था, before touching the repulsive force on A due to B was this one. ठीक है, अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं. इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ. So this FAB that is after the touching, after the touching that is equal to क्या हो जाएगा 1 by 4 pi epsilon naught Q1 Q2
फोर नीचे आ जाएगा, आर स्क्वायर डिवाइड बाई फोर, फोर ऊपर चला जाएगा, ये कैंसिल हो जाएंगे, तो विच इज इक्वल टू वन बाई फोर पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू वन क्यू टू डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर. सो नाउ यू विल सी दैट लेट, ये जो इक्वेशन है दैट इज द रिपल्सिव फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी वॉज वन बाई फोर पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू वन क्यू टू बाई आर स्क्वायर एंड द रिपल्सिव फोर्स आफ्टर द टचिंग is equal to 1 by 4 pi epsilon naught q1 by q1 into q2 divided by r square. So the jo repulsive force ka jo magnitude hai wo same hai, there is no change. So the yahan pe kya hoga, expected change, there will be no change in the force of repulsion of a on b. theek hai, there will be no force of repulsion on a or b, or you can say there will be no change in the force of repulsion ऑफ बी ऑन ए, दोनों ही केस है, ठीक है ना. देर विल बी नो चेंज इन द फोर्स ऑफ रिपल्शन ड्यू टू ए ऑन बी और ड्यू टू बी ऑन ए आफ्टर टचिंग ऑफ द स्फियर्स C and D, ठीक है ना. There will be no change on the force of repulsion due to A on B or due to B on A after touching of the sphere C and D. So this is the final answer. ये आपका आंसर हो गया कि दोनों आपका जो that is the force of repulsion on A due to B or on B due to A after touching is this one. पहले कितना था, बिफोर टचिंग वो ये था, दोनों सेम है. सो देर इज नो चेंज इन द फोर्स ऑफ रिपल्शन. सो दिस इज ऑल फॉर टुडे एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर आई विल बी अगेन डिस्कसिंग मे बी टू और थ्री मोर प्रॉब्लम्स ऑन द सेम टॉपिक. एंड सो थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग, हैव अ नाइस डे, बाय.